મુંબઈમાં મહારાષ્ટ્ર બીજેપી અધ્યક્ષ ચંદ્રશેખર બાવનકુલેના પુત્ર સંકેત બાવનકુલેની ઓડી કારના હિટ એન્ડ કેસમાં હવે નવો અને સનસનાટી ભર ટ્વિસ્ટ સામે આવ્યો છે ઉદ્ધવ જૂથના નેતા અને સાંસદ સંજય રાઉતે આરોપી ઉપર બીફ ખાવાનો આરોપ લગાવ્યો છે બાદમાં ઉદ્ધવ જૂથના નેતા સુષ્મા અંધારેએ પણ આરોપી ઉપર ઘટના પહેલા દારૂ પીવા અને હોટલમાં બીફ ખાવાનો આરોપ લગાવ્યો છે

इन पर कितना दबाव होगा तो इनका यह बयान देना बड़ा सहज है मैंने कहा कि कितने फुटेज हैं नागपुर में कम से कम तीन हज़ार स्मार्ट सिटी है ना भैया तो तीन हजार पाँच सौ सी सी गया है और तीन हज़ार पाँच सौ सी सी में से बिल्कुल जो हमें चाहिए वही गायब है ये बड़े ये अचरज की बात है तो ये ये सारी चीज़ों को देखते हुए आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा एक एक बड़ी महाशक्ति इन सभी को बचाने में लगी है हालांकि मुझे यह भी पता है एज अ स्टूडेंट ऑफ लॉ मुझे यह भी पता है कि संकेत को अगर हिरासत में भी लिया गया तो फिर ज़्यादा कुछ नहीं होगा ज़्यादा से ज़्यादा 12 से 24 घंटे या उसके पहले ही एंटीसिपेटरी बेल लेकर छोड़ भी दिया जाएगा लेकिन बात लॉ एंड ऑर्डर की है बात कानून की है कि उस पर आप चार्जेस क्यों नहीं लगा रहे हो और जो जो लोग इस तरह की ये बातें बना रहे हैं इन सारे लोगों की वजह से एक एक समाज में संदेश जाता है कि बिगड़े बाप की यह बडे बाप की बिगडी औलादे जो है या गरीबों को कभी भी कुचल सकती है और यह संदेश बड़ा सक्ती आहे अपहरणाचा जो चर्चा आहे ती काल पत्रकार परिषदेमध्ये पोलिसांनीच केली हे फार विशेष आहे पोलिसांनी चर्चा केली आणि पोलिसच त्यावरती काही बोलत नाही आहेत मला वाटतं कुछ राज अच्छे होते हैं राज रखलेले त्यांना काही रहस्य रहस्य ठेवायची असतील कदाचित त्यातनं अजून काही वेगळी रहस्य येऊ शकतात म्हणून त्यांनी बऱ्याच गोष्टी मी म्हटलं ना अजून खूप काही पोटात ल दडलेलं आहे गेल्या अठ्ठेचाळीस तासात एवढ्या गोष्टी बाहेर आल्या आहेत अजून गोष्टी पुढच्या काळामध्ये बाहेर येतील नक्कीच सर उन्होंने बीफ खाया था उन्होंने आप शायद भूल रहे हैं कि तीन में से दो लोगों का मेडिकल हुआ है मेडिकल में उन्होंने क्या खाया क्या पिया यह भी साफ साफ नज़र आया है और दूसरी बात कि रही बिल की तो बिल अगर हमने दिखाया भी कि भैया देखो हमने बिल या कॉपी जो अभी हमने यह हस्तगत की है फिर भी वो कहेंगे नहीं हमारे कंप्यूटर में तो तो पर्चा ही नहीं है तो यह मुद्दा कोई कारगर साबित नहीं होगा लेकिन यह बात पक्की है मेडिकल हुआ है दोनों का और बीफ खाया हुआ है